कौन है रे? इतना बोलकर शेर फिर से सोने लगता है। साले को छोड़ूंगा नहीं। चल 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 चल। शेर जाकर देखा तो बेवड़ा बंदर था जो गाड़ी का हॉर्न बजाए जा रहा था। अच्छा जाता कहाँ है साले? मैं तो चला ये मत जाइए दोबारा से यहाँ पे। शेर बंदर को उल्टा सीधा सुनाकर सोने के लिए जाने लगता है। तभी साले को बम से उड़ा दूंगा, एक बार हाथ में आ जाए तो। शेर बंदर को पकड़ने के लिए बहुत तपस्या झेलता है, लेकिन फिर भी बंदर शेर के हत्थे नहीं लगता। गाड़ी को हुमसता देख शेर अपना खुफिया दिमाग दौड़ाता है। अब देख तू गली गली तेरी लाहौर जली। शेर गाड़ी को ढकेलते हुए पहाड़ के चोटी के पास ले आता है। निकल लौड़े। गाड़ी तेजी से पहाड़ के नीचे जाने लगता है और न्यूटर्न मार के वापस से शेर के पास आने लगता है। बाप रे। शेर भागते हुए आता है और एक चट्टान के पीछे छिप जाता है। ये हरामी गिरगिट शेर के पास जाकर अपना बोरिया बिस्तर लगाकर लेट जाता है और जोर जोर का घर्राटा लेने लगता है। कौन है रे? शेर देखता है तो एक गिरगिट था, तो उसे कुछ नहीं बोलता और फिर से लेट जाता है। लेकिन थोड़ी देर बाद घर्राटे की आवाज और तेज आने लगती है। साले कुत्ते। दोनों गिरगिट को भगाकर शेर आराम से सोने लगता है। शेर उठकर देखता है तो वही दो गिरगिट टांग फैलाकर सो रहे थे। शेर दोनों के पास जाता है और एक गिरगिट को छाह लेता है, जिससे गिरगिट फिर से धूप में लेट जाता है। शेर को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो ट्राई करने के लिए दूसरे गिरगिट को हाथ से छाह लेता है, पर वो बर्दाश्त नहीं कर पाता और धूप में जाकर लेट जाता है। कुछ समझे दया? शेर जल्दी से जाकर कुछ केले के पत्ते लाता है और गिरगिट को छाह देता है। ठीक है भाई, मैं चलता। अरे तू जा रही। शेर उन्हें भगाकर आराम से आराम कर रहा था। अपनी साथे हम खैला 80 रुपया किए में कुछ करी तोरी बहन के चुनो। क्या रे भीख मंगिया? अच्छा बाहर को क्या बताइए तू? गुस्से में शेर केले के पत्ते को उजाड़ फेंकता है। घर पे चलो। पानी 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 पानी। शेर और लोमड़ा हाँफते हुए एक तालाब के पास आते हैं। कौन है रे? बाप रे। देखते ही देखते सारे भैंसे तालाब का पानी छट कर जाते हैं। तेरी माँ की माँ का चुदिया क्या हो गया? भाई यहाँ पे क्या हो रहा भाई? ये हुई ना बात। थोड़े से पानी को देखकर दोनों टूट पड़ते हैं। गद्दारी कर दे। बाहर को क्या बताइए तू? तभी दोनों की नजर दूर एक झरने पर पड़ती है। जैसे ही लोमड़ा और शेर झरने के पास पहुंचते हैं, ये कैसे हो गया? मेरे साथ अन्याय हुआ है। फिर दोनों ऊपर देखते हैं तो बहुत सारे हाथी पानी का मजा लूट रहे थे। लोमड़ा पानी के लिए जबरदस्ती घुसे जा रहा था। मौके का फायदा उठाकर शेर हाथी के ऊपर चढ़ जाता है। शेर पानी के लिए जंप लगाता है, पानी पानी। लेकिन बचा हुआ भी पानी हाथी पी जाता है। इधर शेर इतना ज्यादा प्यासा था कि हाथी के सूंड से पानी खींचने लगता है। और मैं आसमान की ऊंचाइयों में। भाई आज ऑमलेट नहीं बनाऊंगा, आज तेल का ऑमलेट बनाऊंगा। कौन है वो? शेर चमकीली को देखकर उसके ऊपर लट्टू हो जाता है। छोड़ूंगा नहीं इसको मैं। इधर चमकीली हाथ में थूक लगाकर बाल सेट कर रही थी। तुम खुद देखो, है मुझसे कोई स्मार्ट? नजारा है, क्या माल है यार। चल। शेर चमकीली के पास आकर हाय सुंदरी। कौन है रे? सॉरी। पर चमकीली तो शेर से मुंह मोड़ लेती है, लेकिन शेर भी ठरकी था। वो उसके सामने जाकर बैठ जाता है। कल मुँह है। ऐसा मत करो मेरी जान। शेर अपनी हरकतों से बाज नहीं आता और उसके पास जाकर लेट जाता है। चमकीली उठती है और इधर उधर देखकर शेर के अड्डे पर जाकर बैठ जाती है। तो गया कहाँ? इधर चमकीली घर्राटा मारकर सो रही थी, लेकिन शेर इतना हपसी था कि बिना शादी के चमकीली के पास सोने आ जाता है। तू फिर आ गया? शेर डमड़ैया खाते हुए जाने लगता है। ऐसा करके चमकीली बहुत खुश होती है। शेर चमकीली को खुश देखकर फिर से डमड़ैया खाने लगता है। मैं पागल हूँ। शेर चमकीली के प्यार में पागल हो चुका था, पर चमकीली तो गिरगिट को सहला रही थी। मैं तो टूट गया। पीछे देखो पीछे। शेर फ्री में हाथी का सवारी कर रहा था, इसीलिए हाथी निकल लौड़े। शेर लगड़ते हुए काले भैंसे के पास पहुंचता है। साले कुत्ते। शेर हाथी के पास आकर गिरता है। तू फिर आ गया? बाप रे। भाई मुझे माफ कर दो। मम्मी रे। अरे दादा रे। हाथी और भैंसा शेर को फुटबॉल बनाकर खेल रहे थे। तभी शेर अपना जान बचाने के लिए एक पेड़ को पकड़ लेता है। नहीं। खत्म। इधर हाथी अपने झुंड को ढूंढते ढूंढते एक पहाड़ के पास आ जाता है, लेकिन शेर पहले से यहाँ पर घात लगाए था। छोड़ूंगा नहीं इसको मैं। अब शेर एक बड़े से चट्टान को ढुराते हुए लाता है और उसे नीचे ढकेलने की कोशिश करने लगता है। तभी तेरी माँ की माँ का चुदिया क्या हो गया? और मैं आसमान की ऊंचाइयों में। कौन है रे? अब वही चट्टान हाथी के ऊपर आकर गिरता है। ये छोटा हाथी तो बाहुबली निकला बे। ये देखकर शेर के रोंगटे खड़े हो जाते हैं।